नमस्कार दर्शक बंधु मु स्वागत करुच्ची बीएम क्रिएशन यूट्यूब चैनल को। तो दर्शक बंधु आज हूँ 3/8/2023 गुरुवार। तो आज सन्ध्या किसी गुरुत्वपूर्ण खबर आसी चलतु से गुरुत्वपूर्ण खबर उपर नजर पकाइबा। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली महानदी में बन्या आशंका सतर्क रहा एसआरसी निर्देश। सूचना अनुसार ओडिशा न्यूज लगाण वर्षा फुली महानदी मलरे प्रभावित होती 8 लाख क्यूसेक जल। एणु छोटरू मध्यम धरणर बन्या आशंका स्थिति मुकाबिला नहीं एसआरसी गुरुत्वपूर्ण बैठक डाकिछंती। 15 जिला उपरे रही प्रशासनर नजर। तलिया अंचल गुड़िक एनडीआरएफ और ओड्राफ टीम मुतयन होइछंती। बन्या जल प्रभावित हेले तलिया अंचल प्रभावित हेबो। विशेषकर आज मुंडली रे 8 लाख क्यूसेक पानी प्रवाहित होगाकू थिबा बेले संभावना बन्या को नहीं अनुगुल, नयगढ़, कटक, खर्दा, पुरी, जगतसिंहपुर और केन्द्रापड़ा जिला को अलर्ट जारी कर जाइछि। एथिपाई प्रशासन पक्षरु समस्त प्रकार व्यवस्था कर जाइछि। सेहिपरि दुर्बल नदी बंध गुड़िक 24 घंटिया पेट्रोलिंग निर्देश दिया जाइछि। आवश्यक पड़े तलिया अंचल लोक स्थानांतर परामर्श दिया जाइछि। अन्य पक्षरे आठगड़े सापुआ नदी में 20 फुट घाई सृष्टि होइछि। एथिपाई आखपाख अंचल लोक भयभीत अछंती। दरकार पड़े तलिया अंचल लोकंकु निरापदा स्थान किंबा कोठाघर को स्थानांतर परामर्श दिया जाइछि। अन्यपटे राज्य में वर्षा और बन्या स्थिति देखि आज संबलपुर, अनुगुल, बलांगीर, केन्दुझर, मयूरभंज, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, बरगढ़, रायगड़ा जिले में सबु स्कूल और कॉलेज छुट्टी घोषणा कर जाइछि। सेहिपरि जाजपुर जिले में 4टी ब्लॉक करई जाजपुर, मिंजरपुर और दशरथपुर रे समस्त स्कूल और कॉलेज छुट्टी घोषणा कर जाइथिबा सूचना मिली। तो दर्शक बंधु मु संपूर्ण पाणीपाग सूचना कहीदे। तो जो मैंने मो चैनल को ना कर प्लीज लाइक करूँ, शेयर करूँ, सब्सक्राइब करूँ, जहाँफल कि आप लेटेस्ट अपडेट न्यूज सर्वप्रथम पाइपर। रोची नमस्कार।